दोस्तों, बिल्ली का रास्ता काटने पर अशुभ और बुरा प्रभाव क्यों माना जाता है? क्या वाकई में हर स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना होता है अशुभ? आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिल्ली से जुड़े कुछ ऐसे रोचक तथ्य जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, यह आम धारणा है कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए वह अशुभ होता है। इसी धारणा के कारण बिल्ली के रास्ता काटने पर व्यक्ति थोड़ी देर रुक जाते हैं और इंतजार करते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति आए और उस रास्ते को पार करे। इससे अपशगुन समाप्त हो जाता है। लेकिन सच तो यह है कि हर स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं होता। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि वाकई में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ होता है या नहीं, और बिल्ली से जुड़े कुछ ऐसे रोचक तथ्य बताएंगे भगवान श्री कृष्ण के माध्यम से, जिन्हें सुनकर आप चौंक जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन करते हैं, अगर आप वाकई में भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं और कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स पे लिख दीजिए जय श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि बिल्ली का रास्ता काटना तभी अशुभ माना जाता है जब बिल्ली बाएं ओर से रास्ता काटते हुए दाएं ओर चली जाए। अन्य स्थितियों में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं माना जाता है। दोस्तों, सही बात तो यह है कि कुत्ते की तरह भी बिल्ली की सोचने की क्षमता काफी हद तक विकसित होती है। इसलिए यह भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले से ही बिल्ली जान जाती है और आपका रास्ता काट कर आपके साथ होने वाली अनहोनी के बारे में सचेत करती है कि रुक जाओ, वरना आपके साथ कुछ बुरा होने वाला है। दोस्तों, साथ में हम आपको यह भी बताना चाहता हूँ, अगर बिल्ली आपके घर में आकर रोने लगे तो इसे भी बुरा प्रभाव एवं बुरा संकेत माना जाता है। यह दर्शाता है कि कुछ अनहोनी होने वाली है आपके घर में या किसी की मौत होने वाली है। परंतु इसके विपरीत अगर बिल्ली आपके घर में आकर दूध पी ले या फिर बच्चे को जन्म दे तो इसे शुभ संकेत माना जाता है। यह दर्शाता है कि आपके घर में माँ लक्ष्मी एवं धन का आगमन होने वाला है और आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनेगी। भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि इन सब बुरे प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने घर में सत्यनारायण की पूजा करवानी होगी। आशा करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आई होगी। वीडियो को लाइक करें।